कि इस दुनिया में एक ऐसा भी पेड़ है जो पक्षियों की जान ले लेता है। दरअसल ये खतरनाक पेड़ पिसोनिया प्लांट या बर्ड किलर के नाम से जाना जाता है। ये घातक पेड़ आमतौर पर कैरिबियाई द्वीपों पर उगते हैं जो समुद्री पक्षियों के लिए बेहद खतरनाक होते हैं। इसके बावजूद भी इस पर समुद्री पक्षी घोंसला बनाने के लिए आते हैं और अंडे देते हैं, लेकिन जब इनके बच्चे अंडों से बाहर निकलते हैं तो ताकतवर पक्षी वहां से उड़ जाते हैं, लेकिन ये नन्हे बच्चे चिपचिपे गुच्छों में उलझकर मर जाते हैं। कई बार तो ये पक्षी पेड़ पर ही दम तोड़ देते हैं और उनका शव पेड़ की शाखाओं से लटकते हुए नजर आता है। आश्चर्य की बात है कि जानलेवा होने के बाद भी कई समुद्री पक्षी पिसोनिया को पसंद करते हैं और उन पर घोंसला बनाते हैं।